सब देखते हैं ऊंचा महल है, ऊंचा घर है, धन है, बड़ा धन, बड़ा सुखी होगा। भीतर जाके देखो तो सब दुखी, सब परेशान, उम्मीदों से परेशान, इच्छाओं से परेशान। एक ही बात अंत में समझ आती है कि सच्चा सुख उन्हीं के पास है, उन्हीं के नाम में है, राधा नाम।